तो गाइस यार पिछली वीडियोस के अंदर बहुत ज्यादा कमेंट आए कि भाई आप क्या करो, आपकी जो बाइक है उसे रोड रोलर के नीचे दो और उसकी चटनी बना दो। जी हाँ गाइस, बहुत सारे कमेंट आए थे, जिसको पता है उसको पता है, ठीक है। तो अब आपको ही पता है कि आगे वीडियो के अंदर क्या होने वाला है।